हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल अनिराज की रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। सर्दी जुकाम से बचने के लिए एक खास मिल्क की रेसिपी। चलते हैं अगले प्रोसेस में। इधर आधा लीटर मैंने दूध ले लिया है। चलते हैं, इसे गर्म कर लेना है। उबाल आने तक इसे पकने देना है। इसमें डाल देना है हल्दी। दूध में अच्छे से उबाल आ गया है। अब इसमें डाल देना है अजवाइन, 1 चम्मच अजवाइन, काली मिर्च और इलायची, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते मैंने अच्छे तरीके से धुल लिया है। दूध में जब उबाल आ जाए तभी अदरक और तुलसी के पत्ते इसमें डालना है। अब अच्छे से इसे पका लेना है और चलाते रहना है। पंद्रह मिनट हो गए हैं दूध को अच्छे से पकाने में। अच्छे से दूध पक भी गया है। अब गैस कर देना है ऑफ। ठंडा थोड़ा सा हो जाएगा उसके बाद डालना है, इसमें गुड़ ऐड करना है। गर्म दूध में बिल्कुल भी गुड़ ना ऐड करें, नहीं तो दूध फट जाएगा। थोड़ा सा हल्का सा ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही गुड़ ऐड करना है। गैस को कर दिया है ऑफ। अब इसे रख देते हैं 5 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए। 5 मिनट हो गए हैं, हल्का दूध ठंडा हो गया है। अब इसमें डाल देना है गुड़। जितना आपको मीठा पसंद हो उतना आप डाल सकते हैं। कम पसंद है तो कम डालें, या ज़्यादा पसंद थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं गुड़। गुड़ डाल के इसे चला देना है, मिक्स कर देना है। गुड़ अच्छे तरीके से मेल्ट हो गया है इसमें। अब इसे छान लेना है। दूध को मैंने छान लिया है। अगर सर्दी जुकाम से बचने के लिए खास रेसिपी की पसंद आए तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। 10 से 15 मिनट लगते हैं इसे बनाने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। इसे बच्चे बड़े बूढ़े सब लोग पी सकते हैं और एनर्जी से भरपूर है ये दूध। इसे अगर दिन में 2 बार अगर पियेंगे तो बहुत ही जल्दी आराम मिलता है खांसी जुकाम में। और अगर ये रेसिपी पसंद आए तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय। एंजॉय। टेक केयर।